हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्मिता। स्मिता किचन में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ, मसाला पापड़ की रेसिपी। मसाला पापड़ बनाने के लिए मैंने 2 बड़े साइज का मूंग दाल का पापड़ लिया है। तो सेकने के लिए देखिए मैंने एक टिश्यू पेपर ले रखा है। टिश्यू पेपर से मैं इसको अच्छी तरह से ऐसे ही प्रेस करते हुए सेक लूँगी। इसको ऐसे पलट दीजिए। पलटने के बाद हम इसे धीरे धीरे, गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है जिससे अच्छी तरह से पापड़ इसमें रोस्ट हो जाए। मार्केट में आपको कई तरह के पापड़ मिल जाएंगे। चना वाला पापड़ आता है, मसाले का पापड़ आता है, मूंग दाल पापड़ है। आपको जो पापड़ ज़्यादा अच्छा लगे आप उस पापड़ का आप मसाला पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसी तरह से हमें उलट पलट के इसे अच्छी तरह से रोस्ट कर लेना है तवे पे। मैंने पापड़ को अच्छी तरह से ऐसे ही प्रेस कर करके इसे सेक लिया है तवे पे। अब मैं चल रही हूँ, आपको दूसरा तरीका बताऊंगी पापड़ को सेकने का। तो ये पापड़ तैयार हो गया है। पापड़ देखिए अच्छी तरह से सेक के तैयार हो गया है। इसको मैं प्लेट में निकाल लूंगी। ये मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया है। तवे को मैंने ऐसे ही गरम छोड़ दिया था। पहले मैंने एक पापड़ निकाल लिया, अब मैं दूसरा पापड़ सेकूंगी। तवे पे 2 चम्मच तेल डाल रही हूँ। इसको मैं अच्छी तरह से तवे पे फैला दे रही हूँ। तो देखिए मैंने ऐसे ही इसे पूरे तवे पे फैला दिया तेल को। तेल को फैलाने के बाद मैं दूसरा पापड़ इसमें रख के से दबा दबा के सेकना शुरू कर दिया है। देखिए इस तरह से मैं पापड़ को सेक ले रही हूँ। मैं इसको तल के नहीं निकाल रही हूँ क्योंकि पापड़ को जब तल के हम निकालते हैं तो पापड़ टेढ़ा मेढ़ा सा निकलता है और सर्व करने में अच्छा नहीं लगता और ज़्यादा ऑयली भी हो जाता है। पापड़ ज़्यादा तेल एब्जॉर्ब कर लेता है, इसलिए हम पापड़ को फ्राई नहीं कर रहे हैं। मैंने थोड़े से तेल में देखिए पापड़ को इसी तरह से दबा दबा के अच्छी तरह से सेक लिया है। ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। कभी गेस्ट के आने पे आप ट्राई कीजिए। बच्चों को पापड़ बहुत पसंद होता है तो बच्चों को आप दीजिए, उन्हें बहुत पसंद आएगा। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रख लिया है जिससे अच्छी तरह से पापड़ सिक जाए तेल में। इसको ऐसे ही प्रेस करते रहना है, सभी किनारों पे बीच में ऐसे ही प्रेस करते हुए इसे सेक लेना है। पापड़ को मैंने अच्छी तरह से सेक लिया है। अब चल रहे हैं हम स्प्रिंकल करने। मसाला पापड़ बनाने के लिए मैंने ये बिना तेल के सेका हुआ पापड़ लिया है। एक प्याज मैंने बारीक काट के लिया है। एक छोटी हरी मिर्च मैंने काट ली है बारीक। एक टमाटर मैंने बारीक काटा है। थोड़ा सा मैंने धनिया पत्ता लिया है और आधा खीरा मैंने बारीक काट के लिया है। ये सेव भुजिया है। और मैंने कुछ मसाले लिए हैं। मसालों में मैंने रोस्टेड जीरा पाउडर है, आधा छोटा चम्मच मैंने अमचूर पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच नमक है, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर है, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला है और आधा ही छोटा चम्मच मैंने काला नमक लिया है। इसके अलावा मैंने 2 चम्मच लेमन जूस लिया है। अब मैं चल रही हूँ इसके ऊपर वेजिटेबल्स और मसालों को स्प्रिंकल करके तैयार करूँगी। पापड़ के ऊपर थोड़ा सा प्याज डालूँगी। प्याज को मैंने पापड़ पे डाल दिया है। आप इसमें स्प्राउट डाल सकते हैं, स्वीट कॉर्न डाल सकते हैं, पनीर वगैरह डाल दीजिए, बहुत ही अच्छा पापड़ बन के तैयार हो जाता है। तो टमाटर को मैंने अच्छी तरह से डाल दिया है। थोड़ा सा मैं इसमें धनिया पत्ता डाल दे रही हूँ। इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा खीरा डाल दिया। आप खीरा ले सकते हैं, गाजर ले सकते हैं, चुकंदर ले सकते हैं, जो भी आपको सब्जी ज़्यादा अच्छी लगती हो आप इसमें डाल के इसको तैयार कर सकते हैं। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप थोड़ा सा तीखा कम रखिए, तो आप हरी मिर्च इसमें मत डालिए। मैंने इसमें डाल दिया है मिर्च। इसके बाद हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, कश्मीरी लाल मिर्च है ये। थोड़ा सा मैं इसमें काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ।
थोड़ा सा मैं इसमें चाट मसाला डाल रही हूँ। अब मैंने इसमें थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर डाल दिया, थोड़ा सा अमचूर पाउडर, थोड़ा सा इसमें मैंने काला नमक डाल दिया है, थोड़ा सा मैंने इसमें रेगुलर नमक डाल दिया इसमें। अब मैं इसमें थोड़ा सा लेमन जूस डाल रही हूँ जिससे थोड़ा सा ये खट्टा लगे, तो जरा सा मैंने इसमें लेमन जूस डाल दिया। सबसे लास्ट में मैं इसमें भुजिया नमकीन डाल रही हूँ। आपको जो नमकीन ज़्यादा पसंद हो आप उसे डालिए, बहुत ही क्रंची टेस्ट आएगा, आपको खाने में भी बहुत ही अच्छा लगेगा। मसाला पापड़ को आप स्टार्टर में सर्व कर सकते हैं या आप चाय पे इसे दीजिए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस मसाला पापड़ बनके तैयार है। बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है। प्याज टमाटर खीरा डालने के बाद हमें इसे तुरंत सर्व करना होता है, नहीं तो पापड़ सॉफ्ट होना शुरू हो जाता है। तो इसलिए हमें जब भी इसमें प्याज टमाटर खीरा डालें और तुरंत हम इसे सर्व कर दें। रोस्टेड पापड़ मैंने तैयार कर लिया था बिना तेल के। अब मैं ये तेल वाला पापड़ तैयार करूँगी। तो मैंने ये प्लेट पे रखा है पापड़ पहले से ही। तो इस पापड़ में हम सबसे पहले खीरा डाल देंगे। आप मसाला पापड़ स्प्राउट से बना सकते हैं, स्वीट कॉर्न से बनाइए, गाजर डालिए, बीट रूट डालिए, जो आपको अच्छा लगता हो आप उस हिसाब से इसमें स्प्रिंकल कर लीजिए। ये मैंने खीरा डाल दिया है। खीरा डालने के बाद हम इसमें थोड़ा सा टमाटर डालेंगे। टमाटर को डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा प्याज डाल रही हूँ। अगर आप प्याज नहीं पसंद करते हो तो प्याज मत डालिए। थोड़ा सा इसमें धनिया पत्ता डाल दे रहे हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हरी मिर्च की स्लाइसें इसमें डाल दे रहे हैं, छोटी छोटी स्लाइसें मैंने काट रखी थी पहले से ही। अब हम इसमें मसाला डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। ये कश्मीरी लाल मिर्च है, ये तीखा नहीं है, बस कलर बहुत ही अच्छा आएगा। इसके बाद मैं इसमें अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाल दिया, रेगुलर नमक। थोड़ा सा मैंने इसमें काला नमक डाला है। इसके बाद मैं इसमें चाट मसाला डाल दे रही हूँ। थोड़ा सा मैं इसमें काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, बहुत ही अच्छा टेस्ट लगेगा आपको। और सबसे लास्ट में मैं भुना हुआ जीरा पाउडर डाल रही हूँ। मसालों को मैंने अच्छी तरह से इस पे डाल दिया है। अब मैं इसमें सेव भुजिया डालूंगी। आपको जो नमकीन ज़्यादा अच्छी लगती हो आप उसको इसमें डाल सकते हैं। इसको खाने पे आपको बहुत ही क्रंची लगेगा नमकीन। सबसे लास्ट में हम इसमें लेमन जूस डालेंगे, क्योंकि लेमन जूस डालते ही पापड़ एकदम से सॉफ्ट होना शुरू हो जाएगा, इसलिए सबसे लास्ट में हम इसमें लेमन जूस डाल रहे हैं। तेल से मैंने जो पापड़ सेक के लिया था उस पे मैंने वेजिटेबल्स को स्प्रिंकल कर दिया है। अच्छी तरह से ये बनके तैयार हो गया है। जब हम पापड़ पे प्याज टमाटर गाजर मूली जो भी आपको पसंद हो डालते हैं तो तुरंत ही हम इसको सर्व करेंगे, नहीं तो ये पापड़ सॉफ्ट हो जाएगा, खाने में बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगेगा। तो अगर आज की आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। आप मेरे फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। मैं इसी तरह से आपके लिए नई नई रेसिपी लाती रहूँगी। थैंक यू।